बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम मोहम्मद काशिफ। काशिफ आपका पहला टेस्ट है। यस सर। काशिफ आपसे एक क्वेश्चन भी हमने पूछना है। आप हमें ये बताएं कि माउस किसने इन्वेंट किया है? डॉगलस एंगलबर्ट। वेरी गुड, शाबाश। ठीक है बेटा, आप टाइप करना स्टार्ट कर दें। नॉर्मल पर आप लिखेंगे। जी सर। छोटा सा टेस्ट है, बिल्कुल आपने इजी होके इसे टाइप करना है। शाबाश। गुड जी। यस, शाबाश जी, शाबाश, वेरी गुड। 48। आप पूरे नंबर तो नहीं ले सके बेटा, लेकिन ये है कि 25 में से 20 नंबर आपके हुए हैं। पहले इससे ज़्यादा स्पीड आती थी, कितनी? 50 आ जाती थी। लेकिन खैर बेटा, टेस्ट है। अभी आपको लगता है 50 आ सकती है? शॉर्ट पे लिखवाऊँ आपको? यहीं से शॉर्ट कर ले, प्लेंटी स्टॉक है ये, समझ लें। वो जितने नॉर्मल की किया होते हैं। यहाँ पर नॉर्मल है जी। उत्थे ही थे नॉर्मल करी दिया, उत्ते है शॉर्ट। नहीं नहीं नहीं, यहाँ पर देखें